हेलो दोस्तों, मैं आज आपको कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट टूल या एडजस्टर गन जिसको बोलते हैं उसके बारे में बता रही हूँ। इसे बोलते हैं कायरोप्रैक्टिक एडजस्टमेंट टूल, जो कि हमारी स्पाइन में किसी भी तरह की आई हुई गड़बड़ी को ठीक करता है और उसमें 50 से लेकर 900 न्यूटन तक का फोर्स जनरेट हो सकता है। और इतने हैवी फोर्स से अगर कोई स्पाइन में डिस्क बल्ज है, स्लिप डिस्क हुआ है या मनके में कोई गड़बड़ी है, गैप कम हुआ है, तो हम इसको बहुत अच्छे से सेटिंग कर सकते हैं मनकों को और वर्टिब्रस को और जगह पे बिठा सकते हैं और आपकी प्रॉब्लम को अंदर से पूरी तरह से सॉल्व करा सकते हैं। तो मैं आपको दिखाती हूँ कि इसमें किस तरह से सेटिंग होती है। इसमें अलग अलग टाइप का फोर्स रहता है, लेवल्स रहते हैं 1 2 3 4 5। हमको किस लेवल पे ट्रीटमेंट देना है, क्या ट्रीटमेंट देना है, किस चीज को हम सेट कर रहे हैं, उसके हिसाब से मैं इसे एडजस्ट करती हूँ हमेशा। और फिर हम इसमें भी बॉडी पोजीशनिंग का बहुत ध्यान रखना पड़ता है और पॉइंट का ध्यान रखना पड़ता है, कहाँ पे फोर्स देना है, किस एंगल में देना है, तब जाके ट्रीटमेंट कंप्लीट होता है। और इसका देखेंगे आपकी काफी सारा प्रेशर फील होता है पेशेंट को और इससे हम डिस्क को तक अलाइन कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।